गाइस वेलकम बैक। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ एक कीबोर्ड की, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। चलो पहले मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ इसको। ये अनबॉक्सिंग करने में, वीडियो बनाने में प्रॉब्लम आएगी क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ और एक हाथ से खोल रहा हूँ। तो मैं वीडियो को थोड़ा पॉज कर लेता हूँ। जैसे कि गाइस मैंने इसको पॉज किया था क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, तो मैंने इसको खोल लिया हुआ है। और खोलने के बाद ये मेरा कीबोर्ड आ गया। अब इसमें हम इसको अनबॉक्स करेंगे, इसके कार्टन को अनबॉक्स करेंगे और इसमें देखते हैं इसमें कुछ है और इसमें कुछ नहीं है। ये वाला कीबोर्ड है। इस कीबोर्ड को मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ अभी। तो गाइस देखते हैं कैसा है हमारा कीबोर्ड। इसको अनबॉक्स करने इसके ऊपर पहले मेरे को एक ये बिल मिल जाता है। ये बिल आ गया, मेरा एड्रेस वगैरह इस पे दिया हुआ है। मेरा एड्रेस और उनका एड्रेस है। इसको रखते हैं साइड पे। सबसे पहले मैं इस कीबोर्ड को देखता हूँ। गेमिंग कीबोर्ड की तरह लग रहा है, लेकिन सैंपल कीबोर्ड है। इसको मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया हुआ। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको भी ऐसा कीबोर्ड ख़रीदना है तो आप परचेज़ कर लिंक ओपन करके परचेज़ कर सकते हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलेगा हमें। जैसे कि मैंने इसको ओपन कर लिया है, इसके अंदर ये एक सॉफ्ट कपड़ा है और इसमें कुछ नहीं, बस कीबोर्ड ही है इसमें, और कोई केबल है साथ में। फाइनली मैंने इसको टोटली अनबॉक्स कर लिया हुआ है। नीचे रखता हूँ। ये हमारा USB 3.0 या 2.0 पोर्टेबल है। जैसा कि गाइस ये देखो, ये तो मेरा कीबोर्ड है। अगर आप इस कीबोर्ड को परचेज़ करना चाहते हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओपन करके इसको आप ख़रीद सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा है, देख लो गेमिंग की तरह, जैसे गेमिंग कीबोर्ड होता है वैसे सॉफ्ट है। इसमें कोई अब नॉइज़ नहीं है। तो गाइस आज की वीडियो में था इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो करें लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब। मैं ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम।